हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। आज हम आपको बताएंगे कि सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाले बेरिंग्स के बारे में। तो कौन कौन सी फ़ैन में कौन सी बेरिंग ज़्यादा यूज़ होते हैं, तो हम आज आपको इस वीडियो के अंदर बताएंगे। तो वीडियो पे बने रहें, और वीडियो हमारी अच्छी लगे आपको तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। तो आज हम आपको बता दें कि कौन कौन सी बेरिंग ज़्यादा यूज़ होगी। तो जैसा कि हम बता दें आपको कि फर्राटा फ़ैन में जो 5 पंखुड़ी की फ़ैन होती है, तो उसमें कौन कौन सी बेरिंग लगती है। तो आप जान लें पहले कि इसमें 3 प्रकार के बेरिंग होते हैं, जो कि एक 608 नंबर का होता है। तो 608 नंबर का देख सकते हैं, ये ऐसी बेरिंग होती है और इसको हम यूज़ किया जाता है, ये वाला। और एक 629 नंबर की बेरिंग होती है, सेम साइज़ में होता है। और उसके आगे की साइड जो होता है तो इसके जो आगे की साइड में लगा होता है बेरिंग, वो 6002 नंबर की होती है। और तो साइज़ उसका सेम रहता है। और हम आपको बता दें कि ये जो आप देख रहे हैं, ये भी एक बेरिंग है, HCH कंपनी का है। और ये जो पानी वाला पंपा होता है छोटा वाला, उसमें लगता है ये। और भी हम आपको बता दें कि जो सीलिंग फ़ैन की होती है, सीलिंग फ़ैन में जो बेरिंग लगा होता है वो एक 6201 होता है और एक 6202 होता है। तो हम आपको बता दें कि सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाले एक यही होते हैं, 608 होता है, 629 होता है और 6002 होता है। और जो सीलिंग फ़ैन में यूज़ होता है दोस्तों, तो वो 6201 की होती है और एक 6202 का होता है। तो इन्हीं बेरिंग का ज़्यादा उपयोग होता है। तो यदि आप दुकान खोलना चाहते हैं, आप दुकान खोलें, यदि आप नए हैं तो वीडियो को ज़रूर ध्यान से देखें। और इन पे ज़्यादा जो बेरिंग होते हैं तो कौन सी यूज़ किए जाते हैं, तो आप वीडियो पे बने रहिए, तो हम आपको बताएंगे कि कौन सी ज़्यादा वीडियो। तो जैसा कि हमने इनके बारे में बता दिया है, तो दोस्तों ज़रूर ध्यान रखें कि यदि आप दुकान खोले हैं तो आप ज़्यादा बेरिंग उपयोग ना करें, ज़्यादा बेरिंग ना ख़रीदें, ताकि आपकी नुकसान ना हो। हम आपको बता दें, आपको हम वीडियो के अंदर ज़रूर बता दिए हैं कि कौन सी बेरिंग ज़्यादा उपयोग होते हैं। तो इन्हीं बेरिंग का उपयोग करिए और इन्हें ज़्यादा से ज़्यादा रखिए। यदि आप इनको 50 पीस ले रहे हैं तो आप इनको 100 पीस लीजिए, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा उपयोग होने वाले यही बेरिंग हैं। और अदर ना ख़रीदें, क्योंकि लोकल भी आते हैं। तो हम आपको बता दिए, जो HCH कंपनी होती है बहुत ही अच्छी बेरिंग है, तो आप जब लें तो इसी को लें, और ये बहुत ही अच्छी बेरिंग होती है। तो दोस्तों ज़रूर ध्यान रखिए। हम तो वीडियो हमारी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें, शेयर करें, साथ में बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। तो मिलते हैं अगली वीडियो पे।